तो हेलो एवरीवन, इस समय मैं हूँ डेयरी फार्म पे, जहाँ की पुणे में एक मंचर करके गांव था ना, तो उससे थोड़ा सा और आगे आया हूँ, जहाँ पे भैंसों का दूध निकाला जाता है। तो वहाँ पे मतलब हमारे पहचान के जो सभी लोग इधर काम करते हैं दूध निकालने का। तो इधर ही आया हूँ मैं, देखते तो कैसा है इधर का मौसम पूरा। सोचा आप लोग को भी दिखा देता हूँ, मैं आता हूँ आप लोग को भी दिखा देता हूँ। उधर का तो थोड़ा सा आपको सिर्फ दिखाया, तो आखिरी में थोड़ा भैंसे सीधे निकालते ही आपको दिखाऊँ कैसे दूध निकालते हैं, डेयरी फार्म का काम कैसा होता है आपको दिखाऊँ। मैंने कुछ वीडियोस कर ले चुका, बाकी आपको दिखाता हूँ कैसा है, आइए।